यह कबूतरी इस पुरानी एयरप्लेन के ऊपर एक घोंसले को बनाती है, फिर उसी घोंसले में अंडों को रख लेती है और कुछ दिनों में अंडों से चूजों बाहर आ जाते हैं। फिर कबूतरी अपने चूजों के लिए दाना लेने आती है। तभी अचानक से एयरप्लेन रवाना हो जाती है और आसमान में लैंड कर जाती है। बेचारे चूजे डर के मारे बहुत चिल्ला रहे होते हैं। तभी प्लेन में भयानक आग लग जाती है और प्लेन नीचे गिर जाती है। कबूतरी के सभी चूजे मर जाते हैं और जब कबूतरी दाना लेकर वापस आती है तो चूजों को देखकर बहुत रोने लगती है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब